एक बार की बात है, एक भूत था। उसको बहुत भूख लगी थी और वो एक शेर के पास गया और वो उसने उसको काट के खा लिया। उसके मुंह में एक हड्डी फंस गई और किसी को निकाल नहीं पा रहा था, तो वो जंगल में किसी के पास गया और उसे कोई भी उसकी मदद नहीं कर रहा था। लेकिन एक एलिफेंट था, उसने बोला कि मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, लेकिन तुम मुझे मैंगो निकाल के दोगे तब मैं तुम्हारी मदद करूँगा। शेर ने बोला हाँ ठीक है, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, लेकिन फिर मेरी भी तुम मदद करना। तो शेर ने उसको बहुत सारे मैंगो निकाल के दे दिए और जैसे ही मैंगो निकाले तो और एलिफेंट ने उसको सूंड से अपनी उसकी हड्डी निकाल दी। अच्छा, फिर उसके बाद वो दोनों दोस्त बन गए। कहानी खत्म, पैसा हजम।